दोस्तों इस वीडियो में देख सकते हो टंकी का है लाइन और ये हमारा गीजर का पॉइंट होता है दोस्तों। और ये जो साइड में होता है ये मोटर का होता है। कंसील्ड जो होती है हमेशा ऊपर की तरफ तीर का निशान होना चाहिए दोस्तों। इससे क्या होता है शावर में प्रॉपर तरीके से हमारा पानी जाता है दोस्तों। उसके बाद हमारी ये लाइनें 3 आ चुकी हैं जिसमें गर्म ठंडा और मोटर का। फिर नीचे आप देख सकते हो इसमें फर्श में कैसे लाइन लेके आए हैं दोस्तों हम। एक तरफ ये यहाँ पे हमारा वाश बेसन आ जाएगा दोस्तों। ये टी लगी है उसके पीछे छज्जा की तरफ पॉइंट है। और इधर साइड में जैसे आ जाएंगे जेड स्प्रे का आया दोस्तों हमारा सिस्टम का पॉइंट बना हुआ है। उसके साइड में आएंगे इधर सीट के पीछे एकदम जस्ट में हमारा गीजर का पॉइंट बना है। ऊपर में गीजर 30 इंच की जगह हम छोड़ देते हैं। जैसे कि देख सकते हो इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को सिखाने की कोशिश करूंगा। जो भी दिक्कतें हो दोस्तों कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो। फिर इधर आगे बढ़ेंगे जैसे कि देख सकते हो किचन की तरफ जाएंगे। ये हमारी किचन की तरफ लाइनें जा रही हैं जिसमें ये 2-3 पॉइंट होते हैं दोस्तों। जिसमें हमारा गीजर का पॉइंट बना हुआ है, आरओ का पॉइंट बना हुआ, ऊपर गीजर है और 3 टूटियां लगी हुई हैं दोस्तों। किचन का पॉइंट है दोस्तों। इसमें